ख़वातीनो हज़रात, दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का फ्लड आ चुका है। बहुत सारी बस्तियां ज़ेर आब आ चुकी हैं। इंडिया ने 30 लाख क्यूसेक का एक बहुत बड़ा सैलाबी रेला छोड़ा है जो 150 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से यहां से गुजर रहा है। 30,000 बस्तियां जैसे ज़ेर आब आ चुकी हैं और करीबी इलाकों को भी खाली करा लिया गया है। नाजरीन, मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये ताज़ा तरीन मनाजिर आप देख रहे हैं। इंडिया की बहुत बड़ी जारियत और ऐबी दहशत